السلام على رسول الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير وقال تعالى وقال الذين كفروا لتخرجنكم من ارضنا او لتعودوا ملتنا في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين صدق الله العظيم. قابل احترام صدر مجلس، اسٹیج پر تشریف فرما ذمہ داران، غیرت مند بزرگوں اور بھائیوں، سامنے اور اسٹیج پر تشریف فرما عفت ماب ماں اور بہنوں اور بالخصوص جامعہ اور علی گڑھ کی قابل فخر غیور بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور برادران وطن کو میں آداب اور سلام علی من تبع الہدا کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، قریب چار گھنٹے ہوا چاہتے ہیں، کھانے کی سننے کی ہر ایک کی ایک لمٹ ہوتی ہے. بہت اچھی اچھی گفتگویں آپ چار گھنٹے سے سن رہے ہیں، ایک لمٹ کے بعد کوئی بھی چیز دی جائے تو وامٹ ہوتی ہے. آپ کے صبر کا امتحان ہے، آپ کے علاقوں کے اس ڈیموکریٹک سسٹم کے نمائندے بھی یہاں پہنچنے والے ہیں. میں چاہتا تھا کہ ان سے بھی میں مخاطب ہوں، لیکن شاید میری بات ان تک پہنچ جائے گی. چند اشعار میں پہلے میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، شاید کہ میری گفتگو کی ترجمانی انہی کے ارد گرد ہوگی. ہزار خوف ہو، ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق، ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق، یہی رہا ہے ازل سے قلندروں کا طریق. اپنی غیرت اور خودداری کے تعلق سے کہا ہے علامہ اقبال نے، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے تو نہ تن تیرا نہ من تیرا. وزڈم اور فریڈم پر بات کرتے ہوئے علامہ اقبال نے کہا، بھروسہ کر نہیں سکتے، بھروسہ کر نہیں سکتے غلاموں کی بصیرت پر، کہ دنیا میں فقط مردان حر کی آنکھ ہے بینا. اوروں کا پیام اور ہے، میرا پیام اور، عشق درد مند کا طرز کلام اور ہے. طائر زیر دام کے نالے تو سن چکے ہو تم، یہ بھی سنو کہ نالہ طائر بام اور ہے. ملت کے پس منظر میں بات کہی گئی، ہمارے وکیل صاحب نے ایک شعر پڑھا، اس کی ترجمانی کرتے ہوئے اقبال نے پھر ایک بات کہی، قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذبہ باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. میں اپنے تعلق سے پھر ایک بات کہنا چاہتا ہوں جو میرے تعلق سے چپکی ہوئی ہے، لیکن وہ میرا مرض بھی ہے میری خوبی بھی ہے. اپنے بھی خفا مجھ سے، اپنے بھی خفا ہیں مجھ سے، بیگانہ بھی ہے ناخوش، اپنے بھی ہیں خفا مجھ سے، بیگانے بھی ہیں ناخوش. میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کنت. اقبال نے آخر میں کہا، چپ رہ نہ سکا حضرت یزدہ میں بھی اقبال، چپ رہ نہ سکا حضرت یزدہ میں بھی اقبال، کرتا کوئی اس بندہ گستاخ کا منہ بند. بزرگوں اور بھائیوں، آج جس موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے، میں نے جو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہم مالک الملک، یہ کائنات کس کی ہے؟ کائنات کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، جس کو ہندی میں ایشور کہتے ہیں. اس کائنات کا مالک وہ ہے، اس کا کریئٹر رچیتا وہ ہے. جب جسے چاہتا ہے ملک عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے ڈیزالو کر دیتا ہے، معزول کر دیتا ہے، اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے، جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے. وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہتا ہے اسے کوئی نہیں رک سکتا. اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے
इसको डेमोक्रेट करके, इसको डेकोरेट करके, इसको सजा करके इंसान को इसको यूज करने के लिए भेजा है, जाओ मैं तुम्हारी जमीन पर, इस जमीन पर तुम्हारा इम्तिहान लेता हूं। पूरी जमीन इंसान को मसख करके इब्ने आदम जमीन पर रहा, शैतान ने सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के नतीजे में किब्र किया, खलकतनी मिन नार कहा, आई एम सुपीरियर देन आदम, मैं आदम से सुप्रीम हूं, मैं आग से पैदा हूं, आदम मिट्टी से पैदा हुआ है। यही तसल है जो आदम और इबलीस की और कयामत तक चलने वाली है, यही तसल है फिरौन की, नमरूद की, अबू लहब और अबू जहल की, बुश और ट्रंप की, पुतिन और मोदी की, भागवत और अमित की, यही तसल है, ये टिल कयामत रहेगी, आज नया नहीं। चुनाचे इसका मसला क्या है, ये बात क्यों है, क्यों आपसे आज ये बात कही जा रही है? ये बात इसलिए कही जा रही है कि आप इस इंसान को इंसान की गुलामी से निकाल करके आदम के बेटे बनाना चाहते हैं। आप उस आखिरी एडिशन, खुदा के उस आखिरी धर्म, आखिरी दीन के एडिशन के मानने वाले हैं जिसको हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। जब अरब के ब्राह्मण, अरब के मठाधीश, काबे के पुजारी, काबे के अंदर अफ्रीकन्स को, हबशियों को, गुलामों को, कालों को काबे के अंदर घुसने नहीं दिया करते थे, गुलाम बिकते थे, जब मेरे आका ये आखिरी एडिशन लेके आए तो फारस के सलमान आए, रोम के सहेब आए, हबशा के बिलाल आए, और सबको एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयास, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवास। और जब फतेह अजीम दी, सुप्रीम फतेह अल्लाह ताला ने दी, काबे को बुतों से पाक करने की बारी आई, तो वो काबा, वो मक्का जिसकी गलियों में बिलाल को घसीटा जाता था, बिलाल को घसीटा जाता था, बिलाल को मारा जाता था, जब मक्का फतेह हुआ, बुतों से काबे को पाक किया, तो बिलाल से कहा, बिलाल ए हबशी गुलाम, आज तेरी इज्जत का दिन है, चढ़ काबे की छत पर चढ़ करके अजान कहो, अल्लाहु अकबर कहो। ये वो दीन है, उतबा और शेबा नहीं थे, मुशरिकीन ने कहा अफसोस, हाय हाय अफसोस, काबा, काबे की छत और बिलाल, आज उतबा और शेबा नहीं है, काश जमीन फट जाए हम समा जाएं। जब काबे की छत पर अजान कहने के लिए सीढ़ी नहीं थी, सैयदुल अंबिया ने अपने अपने जिस्म अतहर को पेश कर दिया, बिलाल चढ़ो जिसमें अतर को सीढ़ी बना लो, और काबे की छत पर खड़े होकर के अल्लाहु अकबर कहा। इस सारे संसार का एक खुदा है सबसे बड़ा है। और जब हिंदुस्तान में ये आखिरी एडिशन आया, तो दुनिया में दो कौमें जिन्हें सुपीरियरिटी का कॉम्प्लेक्स है, लतजदन्नास अदावत लिल्लजीन आमनू यहूद वल्लजीन अशरकू, तुम अहले ईमान की दुश्मनी में यहूद और मुशरिकों को सबसे पहले पाओगे। यहूद कहते हैं वी आर द सुप्रीम इन द वर्ल्ड, एंड सेम टाइम हिंदुस्तान में ये आर्यंस, हिंदुस्तान के मूल निवासी एससीज, एसटीज, ओबीसीज एंड द्रविड़ियंस हैं, एंड 99% मुस्लिम्स हिंदुस्तान के मूल निवासी। इस इस्लाम को कबूल किया हिंदुस्तानियों ने, 99% मुस्लिम्स। अगर आप एनआरसी की बात करते हो, वी आर रेडी फॉर दैट, डीएनए की बेसिस पर एनआरसी कर लो, कौन हिंदुस्तान की जमीन में पैदा हुआ है, आर्यंस तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, ब्राह्मणित के नंबरदार हो तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। इस मुल्क के बाशिंदे एससीज हैं, एसटीज हैं, ओबीसीज हैं। मैं कहना चाहता हूं मच्छीपुरा के भाइयों से जिन्होंने सरेली के लोगों पत्थर मारे, भाइयों इस ब्राह्मणित के नंबरदार तुम्हारे भी दुश्मन है। मनुस्मृति आएगी, तुम्हें गुलाम बनाया जाएगा, तुमसे मैला उठवाया जाएगा। मत टूल बनाओ इन ब्राह्मणित के नंबरदारों का, तुम इंसान हो, हमारे भाई हो, तुम आदम की औलाद हो, हम तुम्हें निजात दिलाने आए हैं, इस दुनिया में भी बराबरी के लिए और आखिरत में अजाब से निजात दिलाने के लिए क्या है। चुनाचे जब इब्ने कासिम हिंदुस्तान आया, सिंध जब आया, तो फाते तो जुल्म करता है, असमतें लूटता है, जुल्म करता है, कत्ल करता है, पेड़ काटता है, लेकिन इब्ने कासिम जब आया तो सबको माफ कर दिया। दावत की, तो दावतों में कौन आते हैं, अरिस्टोक्रेट, वीवीआईपीज आते हैं, हैंडसम स्मार्ट ड्रेस में आते हैं। इब्ने कासिम ने कहा वो बस्ती के लोग कहां हैं, जो फतेहाल हैं, जो भूखे हैं, जिनके पेट चिपके हुए हैं, जिनके चेहरों पर झुर्री पड़ी हुई है,
तो लोगों ने कहा मोहम्मद बिन कासिम से, कहा कि वो लोग तो मैला ढोते हैं, बासी खाते हैं, पुराना कह पहनते हैं, झूठन खाते हैं, वो अबदियों से बाहर रहते हैं, वो दावतों में नहीं आते, दावतों के बाद जो बच जाता है वो उनको दिया जाता है। कहानी उन्हीं की दावत है। जब इब्ने कासिम की फौज उन आदिवासियों में पहुंची जो आबादियों के बाहर रहते थे, कहा कि आओ आज तुम्हारी दावत है, तो कहा हमको क्यों मारते हो, हम तो झूठा खाते हैं, पुराना पहनते हैं, हम कहा नहीं आपकी दावत है, जो उनको पकड़ के लाए। तो शामिया ने देखे कि हाँ दावत तो है, आपस में कहने लगे फातेह तो कत्ल करता है, कत्ल करेंगे लेकिन खिला के करेंगे। देखे देखी ताली बजाने की बात नहीं है। उसके बाद जब दस्तरखान बिछा, इब्ने कासिम ने कहा लोगो दस्तरखान बिछ गया है, सब बैठ गए हैं, जाओ इन इंसानों के साथ, ये अपने आदम की औलाद हैं, इनको गुलाम बनाए, इनके साथ बैठ के दस्तरखान पर खड़े बैठ जाओ और खाना खाओ। जैसे ही वो लोग निकले दस्तरखान पर बैठे तो हाथ जोड़े खड़े हो गए अन्नदाता, हम कैसे दहाड़े मारे लगे, कहा कि नहीं तुम आदम के बेटे हो, तुम इंसान हो, हम वही दीन ईमान लेकर के आए, तुम हम हमारे साथ बैठ के दस्तरखान पर खाना खाओ। इब्ने कासिम के मुजाहिदीन को खाना खिलाया, वो दहाड़े मार के लगे, कहा कि तुम ये खुदा का अगर दीन इख्तियार कर लो तुम हमारे भाई हो। इस तरह से दीन आया था। जब लेकिन अफसोस ये बात मैंने हिंदुस्तान के एक शहर में 94 में वर्ण व्यवस्था विरोधी मुहिम के दौरान बहुत सारे ऑफिसर्स और स्टेट के डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन से डॉक्टर्स और सुपरिटेंडेंट इंजीनियर्स के बीच में कही कि ये वो दीन है, तो उन्होंने कहा कि आज दलित एक IAS अफसर बन जाए, जज बन जाए, मंत्री बन जाए, लेकिन ब्राह्मण उसको पानी पिलाने में शर्म महसूस करता है। टिल टुडे तुमने पराई पीड़ा को समझा है, तुम हमारे देवता हो, लेकिन मेरे बताओ कि हिंदुस्तान के सैयदों ने नौ मुस्लिम दलितों के साथ क्या किया, आज तुम सैयद और अंसारी में नहीं बट गए, आज तुम सैयद और अंसारी में नहीं बट गए। मेरे भाइयों यह है वो इस्लाम, इसी वजह से आज आपके साथ जो कुछ हो रहा है, 1000 साल दौर में आपने ये काम किया और इसको ये ब्राह्मणित के लंबरदार बर्दाश्त नहीं कर सके, उथल पुथल करने की कोशिश की। और आपकी ऐशो इशरत में जब इन्होंने ब्रिटिशर्स को डेवलप होते हुए देखा तो अंग्रेजों को बुलाने की कोशिश की, ईस्ट इंडिया कंपनी को इन्होंने बुलाया, जिसको इकबाल ने कहा है इसकी खुदाई में भी महाजन का हाथ, दुनिया समझती है फिरंगी है खुदावंद, इनको बुलाने वाले यही लोग हैं। और इसके बाद जब ये इख्तदार छिना, अंग्रेज लुटेरे आए, तो मिस्टर शशि थरूर ने ये किताब लिखी है द ईरा ऑफ डार्क एज, ये मेरी किताब नहीं शशि थरूर ने लिखा है कि हिंदुस्तान में जब ब्रिटिशर्स आए तो उससे पहले हिंदुस्तान सोने की चिड़िया था, उसको एक भारत बनाने वाले सिर्फ और सिर्फ मुगल्स थे, औरंगजेब थे, और इसको बनाने वाले अकबर और उसके बाप दादा थे। हिंदुस्तान कभी एक नहीं था, हिंदुस्तान को भारतवर्ष बनाने वाले, ये शशि थरूर के अल्फाज हैं, मेरी बात तो जज्बातीय तासुब की बात कही जाएगी, ये शशि थरूर कहते हैं कि गोल्डन एज इस भारत की सोने की चिड़िया वो मुगल पीरियड है। इसको किसने बुलाया, इसको ब्राह्मण्स ने बुलाया, इसको कही है डंके की चोट कि हिंदुस्तान में अंग्रेजों को बुलाने वाले ब्राह्मण्स के लंबरदार। और उसके बाद हिंदुस्तान में जब ब्रिटिशर्स आके लूट लगे तो देश के कोने कोने में, देश की गली गली में, देश के घर घर से गैरतमंद लोग खड़े हो गए और अंग्रेजों के खिलाफ ऐलान बगावत बुलंद कर दिया और ऐलान जिहाद कर दिया शाह अब्दुल अजीज ने। और हिंदुस्तान के अंदर आजादी का वो संग्राम पड़ा कि अंग्रेजों को 100 साल तक जंग करने के नतीजे में हिंदुस्तान को छोड़ना पड़ा। हिंदुस्तान में जब अंडमान निकोबार और से लेकर के और माल्टा तक, अंडमान निकोबार लक्षद्वीप से लेकर के माल्टा तक जेलें भरी हुई, जेलों में रेड हीटेड रॉड से दागा गया मुसलमानों के कायदीन को और पेड़ों पर लाशों को टांग दिया गया, उस वक्त कोई ब्राह्मणियत का लंबरदार इस आजादी के मूवमेंट में खड़ा नहीं था। इस बात को समझिए, आज ये बात जो कहते हैं कि हमने आजादी की जंग लड़ी है, तुम्हारा क्या काम है, तुम तो विदेशी हो, इस्लाम विदेशी है, कहो भारत को भारत बनाने वाले हम हैं, भारत को भारतवर्ष बनाने वाले हम हैं, भारत को ब्रिटिशर्स लुटेरों से निजात दिलाने वाले हम हैं, और तुम हमसे कहते हो तुम कौन हो। पड़ा वक्त वतन पर तो खून हमने दिया, पड़ा वक्त वतन पर तो खून हमने दिया, चमन में बहार आई तो कहते कि तेरा काम नहीं। अंग्रेजों के चापलूस, अंग्रेजों के मुखबर, अंग्रेजों को बुलाने वाले, हिंदुस्तान को लुटवाने वाले ब्राह्मणियत के लंबरदार ये कहते हैं कि तुम्हारा क्या काम है। सुनिए ये बात, दूसरी एक बात और बताता हूं आपको, हिंदुस्तान में उसके पैरेलल
जब देश की आजादी की लड़ाई शुरू हुई और उसमें बहुत सारे बरादरान वतन ने हमारा साथ दिया और सब मिलकर के हिंदू मुस्लिम और सिख ईसाई आखिर के मार्के में जब साथ लड़े, तो उसके बाद आरएसएस के नाम से जो मूवमेंट खड़ा हुआ वो चित्पावन ब्राह्मिन्स का मूवमेंट है। और आपको मालूम होना चाहिए चित्पावन ब्राह्मिन कौन है। ये चित्पावन ब्राह्मिन यहूदी हैं, ये महाराष्ट्र के कोकण के इलाके में आके बसे 18वीं सदी में। महाराष्ट्र में चित्पावन ब्राह्मिन ये यहूदी नस्ल है, ये ऑथेंटिक फैक्ट्स एंड डॉक्यूमेंट्स के बाद में बात कर रहा हूं। आरएसएस के हेडगेवार से लेकर के गंगाधर तिलक से लेकर के और ये मोहन भागवत तक, ये सावरकर और गोलवालकर सब के सब चित्पावन ब्राह्मिन है। ये कौन है? ये यहूदी नस्ल है। शाहू महाराज के यहां मिनिस्ट्री हासिल की और इन्होंने फिर एक नया आडंबर, एक पितृभूमि के नाम से भारतवर्ष में वो लोग रहेंगे जो भारतीय धर्म के लोग रहेंगे, जिसमें इस्लाम और ईसाइयत नहीं रहेंगे। ये बात के साथ ये लोग डेवलप होते रहे। इस मुल्क आजाद हुआ, मुसलमानों को ये कहकर के इस मुल्क में जगह दी गई, मुसलमानों को ये कहकर के इस मुल्क में रोका गया। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बन रहा है, इसको बनाने वाले मुसलमान नहीं थे। इसको बनाने वाले सावरकर, हेडगेवार, गोलवरकर और पंडित जवाहरलाल नेहरू और पटेल थे। इसको बनाने वाले मुसलमान नहीं थे। और ये कहा गया, सुन लीजिए, कि ये देश सेकुलर होगा। और ये अंबेडकर साहब को स्कूल में बैठने नहीं दिया जाता था, इनको पार्लियामेंट में घुसने नहीं दिया गया। बंगाल के अंदर जो आज बांग्लादेश है, पार्लियामेंट में घुसने के लिए उस सीट को मुस्लिम एमपी ने खाली किया, जिसके नतीजे में डॉक्टर अंबेडकर साहब पार्लियामेंट पहुंचे। डॉक्टर अंबेडकर साहब को पार्लियामेंट पहुंचाने वाले हम हैं। इन ब्राह्मणित के लंबरदारों ने डॉक्टर अंबेडकर साहब के साथ यह किया कि इनको न क्लास में बैठने दिया जाता था और न पार्लियामेंट में बैठने दिया गया। इनकी सीट खाली हमने की, आज वो पार्ट बांग्लादेश में चला गया, वहां से मुस्लिम एमपी ने सीट खाली करके डॉक्टर साहब ने जब संविधान बनाया, तो संविधान बनाने के बाद जो बात शुरू होती है, संविधान बनाने के बाद ये बात कही गई, ये देश सेकुलर सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री होगा। इसके प्रियम्बल में बात लिखी। चुनाचे मौलाना आजाद अली रहमा, मौलाना मदनी अली रहमा ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को यह कहा कि यहाँ के आपके आबा व अजदाद की कब्रें, मजारात, मसाजिद और दावत का एक मैदान आपका है, आप इस मुल्क को छोड़ के कहां जा रहे हैं? आपके पास चांस था। और अगर ये कहा जाता कि जैसा जैसा ये तड़ीपार जाहिल कह रहा है कि धर्म के नाम पर इस्लाम बना है, तो मिस्टर मोदी एंड अमित शाह सुन, हिस्ट्री पढ़, जान जाहिल, तू जिनका डमरू है, जिस ब्राह्मणियत के लंबरदारों का तू डमरू है, तुझे इतिहास पता नहीं है। अगर उस वक्त ये बात कही जाती कि भारत हिंदू धर्म है, तो मालूम है बंगाल, बांग्लादेश, आसाम, बिहार, यूपी, पंजाब, हरियाणा और पाकिस्तान, ये पूरा पाकिस्तान होता, पूरे मुसलमान इधर चले जाते। होश है कुछ? ये जब कहा गया कि भारत सेकुलर होगा, तब बंगाल और पंजाब दे दिया गया, बाकी मुसलमान ठहरे गए। यहां सारे धर्म, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा, फ्रीडम ऑफ रिलीजन होगा, फ्रीडम ऑफ एजुकेशन होगा, राइट टू वर्शिप होगा, राइट टू लिविंग होगा, जैसा कि मेरे एडवोकेट साहब बता रहे थे कि प्रियम कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल ड्यूटीज क्या हैं। इसलिए ये देश जो बना, इस देश में जो बात कही गई कि सारे धर्मों को जिंदा रहने की, पढ़ने की, लिखने की, प्रॉपर्टी की, सफर की, अपने इंस्टीट्यूशन चलाने की, अपनी वर्शिप की फुल आजादी होगी। लेकिन ये जो पितृभूमि के नाम से जो ब्राह्मणित के लंबरदार मनुवाद के लोग जो आए हैं, इन्होंने जो बात कही वो बात ये कहना चाहते थे मेरे भाइयों कि इस देश में सिर्फ हिंदू रहेगा, बौद्ध रहेगा, जैन रहेगा, सिख रहेगा। लेकिन जानो इतिहास, इस देश में गौतम बुद्ध पैदा हुए, इस देश में गौतम बुद्ध पैदा हुए, और बौद्ध मजहब मलेशिया से लेकर इंडोनेशिया और जापान से लेकर अफगानिस्तान तक बौद्ध धर्म फैल गया। लेकिन बौद्ध भिक्षुओं को हिंदुस्तान से मार मार के किसने निकाला? बौद्ध धर्म के वजूद से पाक भारत किसने किया? बौद्ध धर्म को किसने देश निकाला दिया भारत से? ये ब्राह्मणित के लंबरदार थे। आज तुम बौद्धों के हिमायत की बात करते हो? जिस देश में बौद्ध धर्म पैदा हुआ, आज भी जापान से लेकर श्रीलंका तक, नेपाल और बर्मा और तिब्बत तक बौद्ध धर्म पाया जाता है, हिंदुस्तान में अभी 1% भी बौद्ध नहीं है। बौद्धों का कत्ल किसने किया? बौद्धों को किसने निकाला? इनको निकालने वाले ब्राह्मणियत के लंबरदार थे।
और ऐलान किया जो एक बौद्ध भिक्षु का सर लाकर आएगा उसको इतना और इतना और इतना इनाम मिलेगा। मैं तारीख की तफसील में जाना नहीं चाहता। आज तुम बौद्धों की बात करते हो, आज तुम दलितों की बात करते हो। जनाब, जनाब अमित शाह, जनाब मोहन भागवत, सुन लो, तुम बेचारे एससीज का, एसटीज का, ओबीसीज का आरक्षण खत्म करके इनको गुलाम बनाना चाहते हो। सुनो, आरक्षण खत्म हुआ तो सब मुसलमान हो जाएंगे। अंबेडकर ने कहा था गांधी से, अंबेडकर ने कहा था लोगों से, इस धर्म में पैदा होना मेरे बस की बात नहीं थी। 1930 की बंबई कॉन्फ्रेंस में कहा था, लेकिन मैं हिंदू नहीं मरूंगा। हिंदू धर्म में पैदा होना मेरे बस की बात नहीं थी, मरना मेरे बस की बात है, मैं हिंदू धर्म में नहीं मरूंगा। चुनाचे वो 5 लाख लोगों को लेकर के बौद्ध हो गए थे। आपको मालूम है डॉक्टर अंबेडकर तंग आकर के बौद्ध हो गए थे। ये सूरत हाल है। और इसके बाद इन्होंने अपने आप को जो डेवलप किया, बात को बहुत तफसील में फैलाने की बजाय मैं आपके इस आज के एजेंडे पर आना चाहता हूं। इन्होंने इस मुल्क को खोखला किया, इस मुल्क की तमाम तर सियासी पार्टियों में अपने पपेट्स और अपने एजेंट्स भेजे, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो एसपी हो, चाहे वो बीएसपी हो, चाहे वो तृणमूल हो, चाहे वो साउथ इंडियंस हो, द्रविड़ियन मूवमेंट्स को तोड़ डाला इन्होंने, एआईडीएमके बना दिया इन्होंने, सारे मूवमेंट्स को कॉलेप्स किया और मुसलमानों के आपस के इख्तलाफात को हवा दी। देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी, तबलीगी, मौदूदी, सलफी और हनफी में लड़ाने की कोशिशें की और उसके बाद बड़े धोखे के साथ आलमी सतह पर यहूद और नसारा के साथ, इसराइल के साथ, अंबानी के साथ, आरएसएस के नतीजे में एक हिंदू राष्ट्र के सपने के साथ इनको एक इस्लाम दुश्मन चेहरा चाहिए था। सुनिए सुब्रमण्यम स्वामी को, जो सबसे बड़ा ब्राह्मण हिंदुस्तान में, वो कहते हैं हमें ये मोदी वोदी क्या, मोदी तो एक चेहरा है जो हमें चाहिए था हिंदुत्व के लिए, असल तो आरएसएस को देश चलाना है। चुनाचे देश पे अब की बार मोदी सरकार अच्छे दिन, सबका साथ सबका विकास, 15 लाख 2 करोड़ क्या रोजगार, काला धन, किस किस ड्रामे और नारों के साथ एक सरकार लाने की कोशिश की। झूठ, धोखा, फ्रेब जिसको कहा जाता है, ये किसका स्लोगन है? शाम दाम दंड भेद किसका स्लोगन है? बाय हुक एंड क्रुक शाम दाम दंड भेद के साथ हुकूमत को कब्जा किया, अच्छे दिनों के वादे के साथ सबका विकास के साथ। और उसके बाद फिर आते ही क्या किया इन्होंने, राजनाथ को पहले अपना होम मिनिस्टर बनाया और राजनाथ को होम मिनिस्टर बनाने के बाद सबसे पहले योगा डे मनाया, अपने तरीके इबादत को थोपा, वंदे मातरम और सरस्वती वंदना और भारत माता की जय के नारे लगाए, मॉब लिंचिंग, गौ रक्षा, घर वापसी, लव जिहाद, इसके नाम से एक स्लो प्रोसेस में एक इस इंडिया को एक खास रुख पर ले जाने की कोशिश की। ना अच्छे दिन आए, ना धन आया, ना नौकरियां आई, ना बैंकों में अमाउंट आया, लेकिन उसके बाद अब ईवीएम घोटाले के साथ अब देश पर हिंदू राष्ट्र स्थापित करने के लिए, चूंकि इनसे ज्यादा इनके आंकड़ों को बहुत जल्दी है, यहूद को जल्दी है कि हिंदुस्तान में टेस्ट हो तो हम वर्ल्ड में टेस्ट करें। चुनाचे इन्होंने क्या किया, उसके आत्मे के साथ ही सबको डराया, सबको डराया, मायावती से लेकर के मुलायम सिंह से लेकर के जितने बड़े 30 मार्का पॉलिटिशियन थे सबको डराया, यूएपीए का अमेंडमेंट कर दिया, पोटा का जो मॉडिफाइड एडिशन था यूएपीए आतंकवाद के नाम पर जो लोगों को क्रश करने का, उस यूएपीए में तब्दीली कर दी, जिसने खबरदार अगर गड़बड़ की तो यूएपीए में बंद कर देंगे। एनआईए को लामहदूद पावर्स दे दिए गए, सबसे पहले अमित शाह ने आकर के ये किया, दोनों रंगा बिल्ला जो इनके एजेंट हैं आरएसएस के, इन्होंने सबसे पहला काम यह किया। और उसके बाद इसराइल के इशारे पर अरबों को मैनेज करके, बम्बई की फिल्म इंडस्ट्री की लड़कियों के जरिए से उनको मैनेज करके, इन्हें 370 का एक एग्रीमेंट उसको परखचे उड़ा दी, लोग खामोश और खौफ में मुब्तला हो गए। ट्रिपल तलाक का पहले सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट कराया, वो चारों जजेस जो लोकतंत्र के बचाने की बात कर रहे थे, उन चारों जजों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनको धमकाया, उनको मैनेज किया। और फिर उसके बाद दिन की रोशनी में, चूंकि मैं जानता हूं डायरेक्ट, मैंने बाबरी मस्जिद के केस में राजीव धवन को फुल टाइम ब्रीफिंग दी है, मैं जानता हूं उन आर्ग्यूमेंट्स को मैंने देखा है, सारे जजेस आर्ग्यूमेंट लेस थे, मीडिया वाले कान खोल के सुन रहे हैं, एजेंसीज वाले सुन रहे कान खोल करके, जजेस आर्ग्यूमेंट लेस थे, सारे वकील आर्ग्यूमेंट लेस थे। और उसके बाद जो फैसला दिया
दुनिया ने देखा, उन्हीं जजों ने दिया जो लोकतंत्र की दुहाई दे रहे थे। और फिर डोभाल के घर, नकवी के घर, इंडिया इस्लामिक सेंटर में लोगों को बुला करके थ्रेट मारी, फाइलें दिखाई और लोगों ने समझ लिया कि अब कोई काम नहीं है। 370 खत्म करो, ट्रिपल तलाक पर बिल लाओ और इसके बाद बाबरी मस्जिद पर भव्य मंदिर बनाओ। और इसके बाद अब सोचा कि अब तो सब सिपर हो गए, अब तो हमने सब काम कर लिया। फिरौन को नजूमियों ने बताया था कि एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी हुकूमत का तख्ता पलटेगा। उसने बच्चों को कत्ल करना शुरू किया था। इनको नहीं मालूम था जामिया मिल्लिया इस्लामिया को इन्होंने वेस्टर्नाइज करने की कोशिश की गई थी। मैं कहना नहीं चाहता जामिल्लिया के अंदर ड्रग एडिक्ट्स क्या है, फ्री सेक्स का क्या माहौल पैदा किया, हमारी बच्ची और माओ बहनें सुन रही है, इतना डेंजरस माहौल पैदा किया था ताकि दीन और कलमा भूल जाएं। चुनाचे इन्होंने कहा अब तो सब सपाट है। ये फिरौनियत का गुरूर, ये जुल्म और जबर जब सर चढ़ के बोला तो फिर इन्होंने किसी की परवाह किए बगैर, दुनिया की परवाह किए बगैर, खुदा की परवाह किए बगैर सोचा कोई नहीं है, अना रब्बुकुम आलम, वी आर सुप्रीम, वी आर विश्व गुरु। इस सोम में इन्होंने फ्लैट से एक बिल पास किया, सिटीजन अमेंडमेंट बिल पास कर दिया। इनको नहीं मालूम था ये सिटीजन अमेंडमेंट बिल क्या है। चंद बातें इसके ताल्लुक से अर्ज कर दो, उसके बाद फिर मैं अपनी बातों को समेटूंगा इंशाल्लाह। आपको मालूम होना चाहिए ये झूठ और जाहिल कहते पाकिस्तान में प्रताड़ित लोग हैं। पाकिस्तान में तकसीम के बाद हिंदू भाइयों की तादाद 0.025% थी, अब 0.78% हो गई है, तादाद बढ़ी है, माइग्रेशन हो गया दोनों तरफ से। बंगाल में जरूर हिंदू भाई थे लेकिन बांग्लादेश किसने बनवाया? अभी मोदी ने कहा था इंदिरा के पीरियड में 71 में किसने बांग्लादेश बनवाया था? भारत ने बनवाया था ना। तो बिजनेस के लिए जो बंगाली हिंदू भाई नॉर्थ ईस्ट में आ गए, अब उन नॉर्थ ईस्ट के लोगों को क्या करेंगे? चूंकि नॉर्थ ईस्ट के लोग ट्राइबल्स हैं, नागाज हैं, नॉन बीजेपी लोग हैं, क्रिश्चियंस हैं, तो वहां उनको बसाना चाहते हैं। चुनाचे वहां उथल पुथल है, एनआरसी लेकर आए, एनआरसी में मुसलमानों की बजाय 14 लाख हिंदू आ गए, हजारों करोड़, कई हजार लोगों की नौकरियां और कई साल के नतीजे में 14 लाख हिंदू आए। अब क्या करें? चुनाचे CAA लाने की बात कही ताकि जो लोग इधर से हिंदू आए उनको हम अजम्प्ट कर लेंगे। और फिर उसके बाद अब क्या होगा? जो हिंदू आए उनको तो हम इसके जरिए से कह देंगे तुम हमारे हो, लेकिन उनको पहले क्या कहा जाएगा? पहले तुम विदेशी हो, शरणार्थी हो। आज शरणार्थी देकर नागरिकता देंगे, कल कहेंगे नहीं तुम शरणार्थी हो, तुम वापस जाओ। और मुसलमानों को डिटेंशन कैंप में भेजा जाएगा, या फिर जैसा कि बात कही गई अभी, या फिर कहा जाएगा घर वापसी हो जाओ, जय श्री राम कहो, हिंदू हो जाओ, या तो हिंदू हो जाओ या फिर डिटेंशन कैंप में जाओ या विदेश चले जाओ, कत्लखाना में चले जाओ। इन्होंने इस तरह से इसको करने की कोशिश की, लेकिन इनको नहीं मालूम था, इनको नहीं मालूम था कि कोई मूसा भी पैदा होने वाला है, खुदा का कोई निजाम है। वम करो वल्लाहु खैरुल माकिरीन। फिरौन, नमरूद, अबू जहल, तुझे पता नहीं है, तू एक इंसान है, गधा है, जाहिल है। अक्ल जो देता है खुदा तुझे वो खिलाता है, तू उसके जाल में फंसता है। जामिया मिल्लिया इस्लामिया की गैरतमंद बेटियां बेटे खड़े हो गए, जामिया मिल्लिया की गैरतमंद बेटियां और बेटे खड़े हो गए, मोदी को ललकार दिया। तंजीमों, जमातों, इदारों को तुमने डराने की कोशिश की, वो नौजवान खड़े हो गए। और जो आयशा कल बच्ची इनके साथ जयपुर में थी, उस बच्ची को न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी में आपने देखा होगा, जिस पुलिस वाले के साथ वो रॉब से बात कर रही है अपने एक साथी को बचाने के लिए। मैं बार बार उस वाक्य को याद करता हूं, मेरी कैफियत अजीब होती। भाइयों, कुफर से तुझको उम्मीद है, खुदा से ना उम्मीदी, बता तो सही और काफिरी क्या है? खुदा पर तवक्कुल नहीं है, वो जो मूसा को निजात देने वाला है, जो इब्राहिम को आग से बचाने वाला है। उस बच्ची ने हाथ के इशारे से उस पुलिस वाले को थ्रेट मारी, खुदा ने पता नहीं अबू जहल की तरह एक फरिश्ते को डेपू कर दिया होगा, और उस पर रौब गालिब हुआ, पीछे हटता चला गया। वकालू रब्बुनल्लाह सुम्म इस्तकामू ततनज्जलु अलैहिमुल मलाइका, यह अल्लाह की सुन्नत है। उस बच्ची की इस आवाज ने पूरे हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटीज को खड़ा कर दिया, पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटियां खड़ी हो गई, और आज वो मूवमेंट पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मूवमेंट बन गया। और कोई नहीं जानता, ये किसी सियासी पार्टी ने, ये किसी दीनी मिल्ली मजहबी जमात ने नहीं,
बच्चों ने, औरतों ने, मासूमों ने जो नेचुरल जो मूवमेंट खड़ा किया है, आज वो हिंदुस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मूवमेंट बन गया है। आज सबसे बड़ा मूवमेंट बन गया है। आज इस मूवमेंट के लिए यूएनए के लोग देखने आ रहे हैं। चुनाचे मैं बातों को समेटते हुए यह बात अर्ज करना चाहता हूं, यह मूवमेंट खत्म नहीं होगा, चूंकि यह अल्लाह का आखिरी दिन है। मेरे ब्रदर ने वतन को मायूस होने की बात नहीं है, ये चूंकि आज हम उम्मत मुस्लिमा आपको इंसानियत की निजात दहिंदा है, इसलिए आज बारी मेरी है। उसके बाद फौरन से रिजर्वेशन खत्म होगा एससी और एसटी और दलित के साथ, फिर उनको अछूत बनाया जाएगा। सिर्फ टाइम फ्रेम की बात है। ये सिर्फ टाइम फ्रेम की बात है। पहले मुसलमानों की बारी है, क्योंकि मुसलमान इंसानियत के निजात दहिंदा हैं। उसके बाद ये लोग किसी के नहीं, ये सिर्फ ब्राह्मणित के लंबरदार सारे इंसानों को गुलाम बनाना चाहते हैं। आपके कब्जे, आपके साथ इसको धोखा जो कर रहे हैं वो सुनिए और समझिए। आज आपकी सारी एयरपोर्ट चले गए, सारा रेलवे चला गया, आपका सारा आपका MTNL चला गया, एजुकेशनल सिस्टम चला गया, हॉस्पिटल चले गए, ये सारे एक के बाद एक चीजें खत्म हो रही हैं। अंबानी अडानी के पास सब कुछ चला गया। नतीजे के तौर पर अब ये ब्राह्मणित के लंबरदार हिंदुस्तान को गुलाम बनाना चाहते हैं, लिहाजा इसी वजह से ये आज आपको निशाना बनाए हुए। लेकिन मैं चंद बातें आपसे कहना चाहता हूं कि आप अपने कलमे के साथ, अल्लाह पर तवक्कुल के साथ इस बात के लिए खड़े रहिए और गैर मुस्लिम बिरादर ने वतन से कहिए। और मैं भाई श्री श्री बढ़िए खामोश, मैं श्री शशि थरूर से कहना चाहता हूं, ये ला इलाहा इल्लल्लाह से परेशान मत होइए। जब आरएसएस वालों ने राहुल को मंदिरों में जाने से रोका था, राहुल के मंदिरों का मजाक उड़ाया था, तो आपने कहा आरएसएस वाले कहां से हिंदू हैं, हम, मैं बड़ा हिंदू हूं। शशि थरूर साहब, आपने किताब लिखी थी वाई आई एम हिंदू। तो आप मुसलमान के इस्लाम से और कलमे से मत चिढ़िए। मुसलमान अपने कलमे पर बाकी रहें, आप अपने धर्म पर बाकी रहिए, सोशलिस्ट अपने बात पर बाकी रहें, दलित अपने पर बाकी रहें। आज कॉमन लड़ाई है, कॉमन लड़ाई इस फासिज्म के खिलाफ, फासिज्म वर्सेस रेस्ट ऑफ इंडिया, आरएसएस वर्सेस रेस्ट ऑफ इंडिया ही लड़ाई है। लिहाजा सारे देश के लोग अपने अपने मजहब पर रहते हुए इस लड़ाई को आगे लड़ें। और मैं उम्मत से कहना चाहता हूं, तुम्हारी जिम्मेदारी है अल्लाह पर तवक्कुल, ताल्लुक, इत्तेहाद, इत्तेफाक, शुजात, तो फिर अल्लाह की मदद आएगी इंशाल्लाह ताला। और मैं राजस्थान की सरकार से बात कहना चाहता हूं, अगर हमारे एमएलए साहिबान तशरीफ ले आए तो मैं कहना चाहता हूं कि जिस तरह से बंगाल ने और केरल ने एनआरसी के साथ साथ एनपीआर का बाइकॉट किया, जिस तरह से बंगाल और केरल की हुकूमत ने और अब पंजाब की हुकूमत ने एनआरसी के साथ साथ एनपीआर का बाइकॉट किया, राजस्थान की गवर्नमेंट भी एनआरसी के साथ साथ एनपीआर का बाइकॉट करे, उसको नहीं लागू करने का ऐलान करे और